दोस्तों ये लड़का नदी में डूबने लगता है। उसके दोस्त वहीं खड़े होकर घबराए हुए उसे चुपचाप देख रहे थे, लेकिन कुछ कर नहीं पा रहे थे। तभी लड़का बुरी तरह पानी में डूब जाता है और अचानक पानी के अंदर से खून बाहर निकलने लगता है। ये देखकर सब घबरा जाते हैं और वहाँ से भागने लगते हैं। तभी एक लड़की को लड़के का लॉकेट दिखाई देता है। वह लड़की लॉकेट को उठा लेती है। तभी पीछे से एक बड़ा सा राक्षस आ जाता है। राक्षस को देखकर सब लोग जंगल की ओर भागने लगते हैं। राक्षस जंगल में भी उनका पीछा करता रहता है। तभी एक लड़की नीचे गिर जाती है और राक्षस उसके ऊपर हमला करने ही वाला होता है, लेकिन तभी उसके दोस्त उसे बचा लेते हैं। फिर सब भागते हुए पास के एक घर में छिप जाते हैं। राक्षस दरवाजा तोड़ने की कोशिश करता है, लेकिन जब दरवाजा नहीं टूटता तो वह वहाँ से चला जाता है। रात होते ही सब लोग वहाँ से निकलने के लिए मशाल जलाकर बाहर निकलने लगते हैं। तभी वही राक्षस फिर से आ जाता है। दोस्तों पार्ट 2 के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।